अस्सलाम वालेकुम फार्मर्स। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि गाय की खांसी के तेज़ तरीन इलाज बारे में। अगर आपकी काऊ खांस रही है, सांस फूल रहा है या नाक से पानी आ रहा है, ये वीडियो आपकी मदद करेगी। पहली बात, गाय की खांसी की वजूहात। ठंड लग जाना, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, डस्टी फडर या गंदा इन्वायरमेंट। थ्रोट इन्फेक्शन ड्यू टू एलर्जिक गैसेस, मसलन अमोनिया। दूसरी बात, तशखीस। खांसी के साथ अगर इन साइंस में से कोई हो तो केस सीरियस है। सांस तेज चलना, नाक से पीला या पस वाला पानी, बुखार, आंख से पानी, भूख कम। तीसरी बात, सबसे फास्ट ट्रीटमेंट। इंजेक्शन कोर्स, फास्टेस्ट रिजल्ट्स, टिल्मिकोसिन, जिसके अंदर टिल्मिकोसिन या पल्मोटिल, ये वाली दवाई 1 मिलीलीटर पर 30 kg वजन के हिसाब से सिंगल डोज। नमोनिया प्लस खांसी का फास्टेस्ट एंटीबायोटिक, सिर्फ वेट से लगवाएं। इसका अल्टरनेट फ्लोरफेनिकोल प्लस फ्लूनिक्सन, ये कम्बिनेशन। फ्लोरफेनिकोल 1 ml पर 10 kg बॉडी वेट इंट्रामस्कुलर, फ्लूनिक्सन 2 ml पर 45 kg इंट्रावेनस और इंट्रामस्कुलर, ये पेन प्लस फीवर कंट्रोल है। सपोर्टिव ट्रीटमेंट के अंदर एंटीहिस्टामिन यानी एवल, ये 10 से 15 ml इंट्रामस्कुलर। ब्रोंकोडायलेटर के अंदर है ब्रोफाइलिन, इमानोफेलाइन, ये सांस खुल जाती है। मल्टीविटामिन्स 10 से 15 ml इंट्रामस्कुलर लगाएं, ये इम्यूनिटी बूस्ट के लिए। स्टीम थेरेपी, गर्म पानी की भाप 5 से 10 मिनट रोजाना 2 दफ़ा। होम रेमेडीज फार्मर्स फ्रेंडली, उसके अंदर है गर्म पानी प्लस गुड़ वगैरह। काऊ को हल्का गर्म पानी पिलाएं, ठंड कम होगी। हाँ, दूसरी चीज़ है अजवाइन प्लस लहसुन का पानी। 100 ग्राम अजवाइन और 4 लहसुन की तूरियाँ, ये पानी में उबाल कर 1 लीटर बगैर नुकसान के पिलाएं। तीसरी चीज़ भूसा प्लस ताज़ा चारा। डस्ट से साफ सुथरा यानी जो चारा है वो सिर्फ खिलाना है। और चौथी बात, इन्वायरमेंट कंट्रोल। भैंस गाय को ठंडी हवा से बचाएं, फर्श को खुश्क रखें, गंदा भूसा बंद करें, रात को बिल्कुल हवा न लगे। फाइनल फार्मर टिप्स के लिए, खांसी जो है वो 24 से 48 घंटे में कंट्रोल हो जाती है अगर सही ट्रीटमेंट दिया जाए। बिना वेट कंसल्ट के स्ट्रांग एंटीबायोटिक्स ना लगवाएं। विंटर सीजन में बच्चों और अडल्ट काउस दोनों को ड्राई और वार्म रखें।